नमस्कार ले के प्रस अभी फिलहाल हम लोग एक हाईलाइट्स लेके आप लोगों के साथ और फिलहाल है नित्य गोपाल हायर स्कूल प्ले ग्राउंड में हो चलचर ऑर्गेनाइज अंडर नाइनटीन फुटबॉल टूर्नामेंट 2025 थाउजेंड ओपनिंग मैच ग्रैंड ओपनिंग सेरामनी के साथ रह है और इस वक्त देख सकते हैं जिस तरह से सुनाई एन जी एच एस स्कूल प्ले ग्राउंड पे खेल का जो नज़ारा कुछ ही देर में स्टार्ट होने वाला है फिलहाल जितने भी गेस्ट सभी प्लेयर्स से मिल रहे एक दूसरे से परिचय हो रहे हैं फिलहाल और कुछ चल का ये दूसरा सीजन है अंडर नाइन्टीन फुटबॉल टूर्नामेंट का और आज दोनों ही टीम बहुत ही बढ़िया टीम है, है। बंतरापुर पार्षद सुनाई के बीच होने वाला इस मैच में अंडर नाइनटीन टूर्नामेंट का पहला मैच और पूरे आ, स्टेडियम दर्शकों से भरा हुआ और उसके साथ पूरे गेस्ट आ, सभी है गाड़ लेते हुए और इस वक्त देख सकते हैं ग्राउंड में दोनों ही टीम अंदर जाने के टाइम पे खूबसूरत और बहुत ही खूबसूरत सा एक मैच होने वाला है लोकल टैलेंट्स से पूरा पूरी तरीके से भरा हुआ दोनों ही टीम में और फिलहाल दोनों ही टीम ग्राउंड में रेड कलर जर्सी पे सुनाई ऐप से और স্কাই ব্লু কালার পে বনতারাপুর অ্যাপসি প্রিয় দর্শক বিন্দু এই মুহূর্তে রয়েছে আমরা এটি ব্র্যান্ড হাইলাইট নিয়ে আপনাদের সবার সম্মুখে করছে আয়োজিত আন্ডার নাইনটিন ফুটবল টুর্নামেন্ট টু থাউজেন্ড টোয়েন্টি ফাইভের আজকের গ্র্যান্ড ওপেনিং ম্যাচ রয়েছে বনতারাপুর বনাম সোনার মধ্যে ইতিমধ্যে টচ স্টার্ট হয়ে যাবে চিলাল অ টচ হনে বলাকে ওর দনই টিম कैप्टन अभी रेफरी के सामने और आज मैच का ऑफिशियल से इजाज अहमद बड़वैया इजाज अहमद लश्कर उनके साथ ही हेरा चौधरी और प्रवीण बर्मन तो खूबसूरत सा एक मैच स्टार्ट होता हुआ फिलहाल दोनों एक कैप्टन के बीच बातचीत करते हुए रेफर्स और इसी के साथ टॉस हो जाएगा तो प्रियोदर्शक बिंदु अभी देख सकते हैं यही मुहूर्ते है। টস হয়ে গিয়েছে এবং টসে জয়লাভ করে শোনাই কিছু সময়ের মধ্যে ম্যাচ শুরু হয়ে যাবে হাইলাইটস ম্যাচ হবে আজকের বিশেষ একটি খেলা আন্ডার ফুটবল টোয়েন্টি ফাইভে দর্শক কিন্তু এই মুহূর্তে ম্যাচ শুরু হয়ে গিয়েছে আর খুবই সুন্দর এবং খুবই রোমাঞ্চকর এই ম্যাচ আর তার সাথে আজকের দ্বিতীয় সিজনের এই ম্যাচটি সোনাই নৃত্যগোপাল হায়ার সেকেন্ডারি স্কুল খেলার গ্রাউন্ডের মধ্যে আয়োজিত হচ্ছে দর্শক বিন্দু যদি আমাদের ম্যাচটিকে লাইভ যদি দেখতে চান তাহলে প্রতিদিন বিকাল তিন ঘটিকার সময় আমাদের ইউটিউব চ্যানেল কমার্স এন্টারটেনমেন্টে যুক্ত হবেন এবং সরাসরি লাইভ ম্যাচগুলো দেখতে পারবেন বিশেষ কারণবশত আমরা লাইভগুলো ইউটিউবের মাধ্যমে করতে বাধ্য রয়েছি তার সাথে আজকের ম্যাচের স্থিতি এই মুহূর্তে নীল কালার স্কাই ব্লু কালারের মধ্যে রয়েছে বন তারাপুর এবং লাল কালার জার্সিতে রয়েছে সুনাই খুবই সুন্দর এবং রোমাঞ্চকর ম্যাচ গ্রাউন্ডের মধ্যে আজকের ম্যাচ অফিসিয়ালস রয়েছেন এজাজ আহমেদ লস্কর ওনার সহযোগী রয়েছেন হীরামণি চৌধুরী তার সাথে রয়েছেন প্রবীণ বর্মন ফিলাল দোস্ত আপনি গ্রাউন্ডে বহুত খুবসুরত সাই ম্যাচ দেখতে পো আমলো बहुत ही बढ़िया पासिंग और जो पासिंग केबिलिटी है अंडर नाइन्टीन फुटबॉल टूर्नामेंट का जो प्लेयर्स है बहुत ही खूबसूरत तरीके से एक दूसरे के ऊपर चाप तैयार करते हुए एक मैच का जो पूरा स्थिति है मैच का जो पूरा मोटिव है वो पासिंग के ऊपर ही है और बहुत ही खूबसूरत सा एक स्किल दिखते हुए हम लोग मैच में और आसानी से एक दूसरे के ऊपर पूरा प्रेशर क्रिएट करता हुआ दोनों ही टीम बहुत ही बढ़िया तो खूबसूरत सा मैच का एक नज़ारा आप लोगों के सामने हाईलाइट्स में बहुत सारा स्वागत है आप सबको कुछ सिल्चर ऑर्गेनाइज बाय अंडर नाइनटीन फुटबॉल टूर्नामेंट 2025 तो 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 पहला मैच सुनाई बारस बंतरापुर के बीच हर रोज़ मैच होता रहेगा और इस ग्राउंड से आने वाले कुछ दिन तक हम अंडर 19 का जितने भी सिस्टिंग टीम से उन सब का मैच देख पाएंगे खूबसूरत सा मैच खूबसूरत ऑर्गेनाइजिंग दरा पूरी तरह से मैच को मैच बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करते हुए पूरा कमेटी की ओर से खूबसूरत सा एक मैच देखने को मिल रहा है इस वक्त और फिर से और एक अटैकिंग देख सकते हैं हम जिस तरह से बंतरापुर एफ ज़्यादातर टाइम अपने बॉल को अपने पास रखने का कोशिश करता हुआ उसके साथ सुनाई एफ सी की ओर से भी बहुत ही बढ़िया और बहुत ही खूबसूरत सा मैच का नज़ारा देखते हुए हम वहाँ फिलहाल ग्राउंड पे एक क्लियर्स बहुत ही बढ़िया फुटबॉल खेलता हुआ ग्राउंड में ये बोल सकते हैं कि जिस तरीके से अंडर नाइनटीन प्लेयर्स अपना स्किल और खेल का प्रदर्शन करते हुए बहुत ही बढ़िया लग रहा है और ये माना जा सकता है कि आगे जाके बहुत ही बढ़िया एक टीम बहुत ही बढ़िया प्लेयर्स मिलने वाला है इस फुटबॉल मैच के लिए फुटबॉल के लिए तो यह बहुत ही अच्छा गुड साइंस है आगे जाके ये লোকাল লোকাল প্লেয়ার এই মুহূর্তে দেখতে পাচ্ছেন দলই খুবই ভালো প্রদর্শন করছে এবং খুবই সুন্দর এবং খুবই রোমাঞ্চকর ম্যাচ আমরা গ্রাউন্ডের মধ্যে দেখতে পাচ্ছি একটি মহৎ উদ্দেশ্য রয়েছে গ্রামাঞ্চলে থাকা যেগুলো প্রতিভা রয়েছে সেই প্রতিভাসমূহকে একত্রিত করার এক সঙ্গে রাখার চেষ্টা রয়েছে খুশি আমরা প্রত্যেক স্কুলের যে খেলার যে খেলার যে ফুটবল রয়েছে বা খেলার প্রতি যে আগ্রহ রয়েছে সোনাই ফুটবল একাডেমির এবং আমাদের প্রিয় খুবই সুন্দর এবং খুবই স্মরণীয় ব্যাপার রয়েছে তার সাথে আজকের এই ম্যাচের যে স্থিতি আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এই মুহূর্তে দুটি দলই খুবই ভালো প্রদর্শন করে যাচ্ছে এবং যেমনভাবে ভাবে হোক ম্যাচের মধ্যে এগিয়ে যাওয়ার চেষ্টায় রয়েছে দুটি দল সোনাই অথবা বন দলেরই প্লেয়ারদের মধ্যে ভালো স্কিল দেখা যাচ্ছে ভালো পাসিং রয়েছে ভালো স্কিল রয়েছে প্লেয়ার্স ট্রেন প্লেয়ার রয়েছেন তার জন্য আজকের এই ম্যাচের মধ্যে অনেক আনন্দিত উপভোগ করা যাচ্ছে এবং ভালো একটি খেলা আমরা এই মুহূর্তে প্রদর্শন প্রদর্শিত হচ্ছে সোনাই মৃত্যুগোপাল হায়ার সেকেন্ডারি স্কুল খেলা ময়দানের মধ্যে প্রিয় দর্শকবৃন্দ আবারও বলে দিই দুটি দল দেখতে পাচ্ছেন একটু স্কাই ব্লু কালারের যে জার্সিতে রয়েছে বনতারাপুর এবং লাল কালারের জার্সিতে রয়েছে সোনা সুন্দর রোমাঞ্চকর ম্যাচ গ্রাউন্ডের মধ্যে চলছে এত সুন্দর একটি ম্যাচ আমরা দেখতে পাচ্ছি আজ ইতিমধ্যে খুবই সুন্দর এবং খুবই রোমাঞ্চকর ম্যাচ দর্শকবৃন্দ এত সুন্দর ও রোমাঞ্চিত একটি খেলা আমরা গ্রাউন্ডের মধ্যে উপভোগ করতে পারছি আর আগামীকাল আরেকটি খেলা রয়েছে স্বাধীন বাজার সুন্দরী মধ্যে কবি আগামীকালকের ম্যাচ তেরো তারিখের ম্যাচ রয়েছে খুবই সুন্দর এবং খুবই রোমাঞ্চকর ম্যাচ এবং খুবই ভালো একটি ম্যাচ আমরা উপভোগ করতে পারবো এবং মধ্যে যেমন কবি আপনারা करते पड़ते हैं आज के मैचे मध्य मुठी दौली को भी भालो प्रदर्शन करे जाते तो बहुत ही बढ़िया और खूबसूरत सा एक मैच आप लोग देख सकते हैं जिस तरह से सुनाई नित्य गोपाल हायर सेंटर स्कूल खेल प्ले ग्राउंड पे मैच चल रहा है और आज पहला मैच है ओपनिंग मैच है मार्ट का कंडीशन भी बहुत ही बढ़िया है और जिस तरह से स्टेजी है नमी है और उसके वजह से जो तेज़ी मिला है प्लेयर्स को बहुत ही बढ़िया मैच देखने को मिल रहा है हर एक प्लेयर दूसरे प्लेयर को टक्कर देने की कोशिश कर रहा है और एक खूबसूरत और रोमांचक मैच देखने को मिल रहा है इस वक्त सुनाई एन जी खेल के मैदान में गोल्ड चिलचर आयोजित तो अंडर नाइनटीन फुटबॉल टूर्नामेंट 2025 का पहला मैच आने वाले दिनों में हम बहुत सारे प्लेयर्स को देखेंगे इस ग्राउंड में खेलते हुए बहुत ही खूबसूरत मैच है और जिन्होंने भी अभी तक हमारे मैच आ, इस हाइलाइट्स को देखा है उनके उनको बहुत सारा रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए प्रवासी जितने भी उनको पास भेजिए और फुटबॉल प्रेमी के पास भेजिए जिसके वजह से वो लोग आए वो लोग भी आगे जाके हम लोगों के साथ मिल सकते हैं जुड़ सकते हैं तो खूबसूरत प्लेइंग खूबसूरत खेल का नज़ारा देखते हुए ग्राउंड में हाई में बहुत सारा स्वागत है आप सबको भी लड़ाई हो गई तो बहुत ही खूबसूरत बहुत ही बढ़िया मैच का नज़ारा इस वक्त गांव में सकते हैं दो वाहन से आगे चल रहा है बंतरापुर एफ सी बंतरापुर एफ सी की ओर से बहुत ही बढ़िया खेल का प्रदर्शन करते हुए और जिस तरह से एक दोनों ही टीम में एक एनर्जी का लेवल हाई है और एक खूबसूरत मैच हो रहा है इस वक्त ग्राउंड में जिस तरह से बंद एफसी एफ सी का प्लेयर भी खूबसूरत तरीके से वो मैच को आगे ले जाते हुए और बढ़त बना के रखा हुआ है और बढ़त को और ज़्यादा बढ़त में कन्वर्ट करने का कोशिश रहेगा अपोजिट में अगर हम लोग देखें तो सुनाई जिस तरह से पहले से एक क्रिएट कर रहा है खेल बढ़िया रहा मगर स्ट्रागल रखा किसी ना किसी तौर पे एक दिन भी बोल सकते हैं कि आज समय की ओर से इतना अच्छा दिन नहीं है जिसके वजह से उनका जो प्रदर्शन है खेल का जो नज़रिया है वो आज थोड़ा तो ढना रहा है तो ऐसा लग सकता है कि नहीं बहुत ही खूबसूरत मैच टूर्नामेंट होने वाला है आने वाले दिनों में और बहुत ही खूबसूरत समय बचा था इसमें से एक हो चुके हैं तो देखना पड़ेगा इस वक्त क्राकारी भी पास में थे आज मैच को जो परिचालना कर रहे हैं मैच को जो चला रहे हैं वो लोग पहला ऑफिशियल से एजाज अहमद लश्कर उनका दूसरा फर्स्ट ईयर पे गए प्रवींद वर्मन ईयर पे है सेरामी चौधरी একটু ব্যতারিন ম্যাচ বেহতরীন খেলটা নাজারা দেখতে গো আমরা গ্রাউন্ডকে উপর তো প্রিয় দর্শক এত সুন্দর এবং রোমাঞ্চকর ম্যাচ সবার কাছে বিশেষ অনুরোধ থাকবে সবাই ভিডিওটিকে একটু শেয়ার করে দেবেন হাইলাইটগুলোকে শেয়ার করে দেবেন এবং আবারও জানিয়ে দিচ্ছি যারা খেলাগুলাকে লাইভ দেখতে চান তাহলে আমাদের ইউটিউব চ্যানেলের মাধ্যমে আপনারা যুক্ত থাকতে পারবেন এবং খেলাগুলা উপভোগ করতে পারবেন हर एक मोमेंट पे बहुत ही खूबसूरत सा मैच चलता हुआ और देख सकते हैं जिस तरह से आज मैच का रुक बहुत ही खूबसूरत हो रहा है और खेल में ज़्यादातर रूल्स यही है कि तीन प्लेयर्स एबव नाइनटीन रहेंगे तीन प्लेयर्स जितने भी बड़े हो या कोई भी स्तर का प्लेयर्स हो खेल सकेंगे पहले तीन जो 11 फास्ट एलेवन में तीन प्लेयर्स रहेंगे और चेंजेस भी इन तीन प्लेयर्स में होगा और दूसरा तो प्लेयर्स में चेंजेस नहीं होगा तो बहुत ही अच्छा एक रूल से जो अंडर नाइनटीन प्लेयर्स को थोड़ा बड़े खिलाड़ियों के साथ थोड़ा एक्सपीरियंस्ड प्लेयर्स के साथ खेलने का मौका मिलेगा जिससे उनका जो खेल का स्किल है स्किल भी और थोड़ा बढ़िया रहेगा খুবসুরতা হওয়া এই ম্যাচ প্রিয় দর্শক বিন্দু এত সুন্দর একটি ম্যাচ এই মুহূর্তের সমাপ্তির দিকে চলে আসছে এই মুহূর্তে অনেক বড়দ বানাতে সক্ষম রয়েছে বক্রাপা এই মুহূর্তে খুবই সুন্দর একটি ম্যাচের বড়দ বানাতে বড়দ বানিয়ে রাখেছে কারণ তারাপুর এফসি সোনাই এফসি থেকে খুবই ভালো প্রদর্শন করে যাচ্ছে ওরা এবং সুন্দর একটি টুর্নামেন্ট সুন্দর একটি ম্যাচ আমরা ইতিমধ্যে দেখতে পাচ্ছি গ্রাউন্ডের মধ্যে খুবই ভালো প্রদর্শন চলছে তিনটি দলের পক্ষ থেকে সবার কাছে আবারও বিশেষ অনুরোধ থাকবে সবাই ভিডিওটিকে একটু শেয়ার করে দেবেন যাতে সবার কাছে গিয়ে পৌঁছায় এবং সরাসরি যদি লাইভে যুক্ত হতে চান তাহলে আমাদের ইউটিউব চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করে বেলাইকন কমান এটা ভুলবেন না যাতে আগামী সময়ের নেক্সট ভিডিওগুলো ভিডিওটা আপনাদের কাছে সরাসরি গিয়ে পৌঁছতে পারে প্রদর্শক বন্ধু এত সুন্দর ফুটবল চকের ম্যাচ চলছে সময় নিতে গেলে হায়ার সেকেন্ডারি স্কুল খেলার গ্রাউন্ডে ফুটসল মিচার আয়োজিত হয়েছে কাল চার কোটিকার সময় গ্রাউন্ডের মধ্যে আসতে পারবেন হাইলাইটস এর মাধ্যমে আমরা ফেসবুকের মাধ্যমে জড়িত থাকবো এবং লাইভ সরাসরি আমরা ইউটিউবের মাধ্যমে জড়িত থাকব আর যদি ম্যাচটিকে সরাসরি দেখতে চান তাহলে গ্রাউন্ডে আসবেন আগামী সময়ে আরো ভালো প্রদর্শন করে আগামী সময়ে আরো ভালো খেলা উপভোগ করা যায় এই মুহূর্তে ম্যাচের শেষ দিকে চলে এসেছি আমরা এত সুন্দর রোমাঞ্চকর ম্যাচ গ্রাউন্ডের মধ্যে চলছে চার দুই চার এক গোলে এগিয়ে রয়েছে এই মুহূর্তে বনতারাপুর প্রথম খুবই খেলো এবং খুবই রোমাঞ্চকর দর্শক ম্যাচের আমার চলে এসেছি এবং তার সাথে ফাইনাল রেজাল্ট শুনাই এক বন্টারাপুর চার ধন্যবাদ সবাই